गुरुग्राम में शनिवार को 12 बजे ऐसा तूफान और ऐसी बारिश आई मानो पूरा शहर को ही डूबा देगी। ऐसी बारिश और तूफान कहां आया हम आपको बताते हैं। फारूक नगर इलाके के भयंकर तूफान और बारिश आई। बारिश और तूफान मात्र 20 मिनट का था, लेकिन 20 मिनट में ही इतनी तेज बारिश आई कि फारूक नगर इलाके में बहुत से इलाके में पानी भर गया। घुटने से ऊपर पानी तथा कई पेड़ टूट गए, जो लोगों की दीवारें थी वह गिर गई। फारूक नगर इलाके में 20 मिनट के बारिश में ही पानी इतना भर गया कि लोगों का निकलना भी परेशानी का कारण बन गया और नुकसान भी काफी हुआ। लोगों का कहना है कि ऐसा भयंकर तूफान और बारिश लोगों ने कभी नहीं देखा। गुरुग्राम से न्यूज प्राइम 18 के लिए सीमा स्वामी की रिपोर्ट।